हेलो दोस्तों, मेरे पास ये MP3 प्लेयर आया है। BT स्पीकर है ये, जो फ़ोन से कनेक्ट होता है। तो देखिए दोस्तों, इसका ये नाम है एक्सपीरियंस रियलिटी। ये दोस्तों ये हमारे पास बिल्कुल डेड कंडीशन में आया है। ना तो उसमें कुछ आवाज़ आ रही है, ना कोई कुछ नहीं आ रहा है। तो चलिए दोस्तों, इसको हम रिपेयर करेंगे और जानेंगे इसमें क्या खामी है, क्या परेशानी, क्या दिक्कत है। तो दोस्तों, इसको हम ठीक करेंगे। तो चलिए दोस्तों, इसको हम खोल लेते हैं। ये हमारे पीछे लगे रहे हैं, ये इसके अंदर इसको हम खोल लेते हैं। दोस्तों, मैंने ये सारे पेज के दोस्तों हमने इसके पेज खोल लिए हैं। तो दोस्तों हमने इसके पेज खोल लिए हैं। देखिए दोस्तों, हमने खोल लिए हैं। ये हमारे पेज तो हम सही से फिट कर लेंगे, सही से रख लेंगे, इसको कहीं खो ना जाएंगे। तो दोस्तों, मैं उसके पार्ट्स के बारे में आपको बता देता हूँ, जो उसमें कौन कौन से पार्ट्स में लगे होते हैं। दोस्तों, ये हमारा स्पीकर है 4 इंची का। तो हमारी ये लिथियम सेल है 3.7 वोल्ट का। और दोस्तों, इसका ये मदरबोर्ड है, ये इसका मदरबोर्ड है दोस्तों, जो कि ये इसको ऐसे फंसा हुआ होता है। जो ये जेक हो, जो इसके सॉकेट इसमें फंसा हुआ होता है दोस्तों। देखिए दोस्तों, कितना छोटा मदरबोर्ड है इसका। देखिए दोस्तों, मैं सबसे पहले दोस्तों आपको उसके कनेक्शन के बारे में बता देता हूँ। इसमें कनेक्शन में कौन से कनेक्शन होते हैं इसके अंदर। देखिए दोस्तों, जो ये वाला हमारा ये बैटरी का है, और ये हमारा स्पीकर का है। और ये दोस्तों हमारी ये साउंड IC है, ये वाली, जिसका नंबर आपको दोस्तों मैं दिखा देता हूँ। मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ। इसका नंबर है 8002। और दोस्तों, इसका नंबर है 8002 है, साउंड IC का। और दोस्तों, ये हमारी फंक्शन IC है। ये दोस्तों हमारा मेमोरी कार्ड का है। और ये हमारा स्विच है, ये चार्जिंग जैक है, ये USB सॉकेट है। तो दोस्तों, और ये हमारा डायोड है। तो दोस्तों, इसकी हम चेक करते हैं वोल्टेज आ रही है या नहीं आ रही है। दोस्तों, सबसे पहले हम जो हमारी ये ब्लैक नॉब है मीटर की मल्टीमीटर, इसको हम ग्राउंड से कनेक्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों, तो देखिए दोस्तों, हमने जो हमारी ये ब्लैक नॉब है इसको हमने ग्राउंड से कनेक्ट कर लिया है। दोस्तों, ये हमारा मल्टीमीटर, हम मल्टीमीटर को ऑन करते हैं। इसको DC पे चेक करेंगे, DC वोल्टेज पे। हमने DC बोर्ड पे चेक कर लिया है दोस्तों। तो हम अपनी जो बैटरी है, हम बैटरी के वोल्टेज चेक करते हैं। हमारी बैटरी सही है, ख़राब है। देखिए दोस्तों, बैटरी की हमारी वोल्टेज कितनी आ रही है, 1.3 वोल्टेज। 1.3 वोल्टेज। इसका मतलब दोस्तों हमारी क्या, हमारी बैटरी चार्ज नहीं हो रही है। या जेक में दिक्कत है या काहे में दिक्कत है, इसको हम चेक करते हैं। तो ओके दोस्तों, मैंने ये चार्जर लगा लिया है और मैं चार्जर की तार को ये लगा रहा हूँ। देखिए, चार्जर लगा रहा हूँ मैं। तो मैं ये चार्जर लगा रहा हूँ, आप देखिएगा। देखिए दोस्तों, मैंने ये चार्जर लगा दिया है। और देखिए दोस्तों, इस तरफ पलट के देखते हैं। तो देखिए दोस्तों, हमारी चार्जर की बत्ती है वो बिल्कुल जल चुकी है। तो दोस्तों, अब इसकी हम वोल्टेज चेक करते हैं। हमारी क्या पता बैटरी चार्ज हो रही है या नहीं हो रही है। तो बैटरी चेक करते हैं दोस्तों। वोल्टेज चेक करते हैं। देखिए देखें दोस्तों, ये हमारी प्लस की तार है। तो देखिए दोस्तों, हमारी जो बैटरी है बिल्कुल चार्ज हो रही है। और इसको हम ऑन करके देखते हैं। तो देखिए दोस्तों, जो हमारा स्विच है इसको हम ऑन कर देखते हैं।
तो देखिए दोस्तों, ये ऑन भी हो गया है। देखिए दोस्तों, इसमें जो ब्लू लाइट है वो जल चुकी है। देखिए दोस्तों इसको हम अब फ़ोन से कनेक्ट करके देखते हैं। तो मैं इसको सर्च करता हूँ। देखिए दोस्तों, तो नाम लिख के आएगा। दोस्तों ये नाम लिख के आ गया इसका BS60602। तो दोस्तों देखिए कनेक्ट भी हो गया है। तो मैं दोस्तों गाना चलाता हूँ। देखिए दोस्तों, मैंने ये गाना चला दिया है। देखिए तभी दोस्तों ये इसमें आवाज़ नहीं आ रही है दोस्तों, आवाज़ नहीं आ रही। अब इसका स्पीकर चेक करते हैं। स्पीकर के तार हम ये दोस्तों ये निकाल लेते हैं। दोस्तों हमने इसके जो स्पीकर है वो निकाल लिया है। ये दोस्तों इसका स्पीकर है। दोस्तों इसका हम स्पीकर चेक करते हैं। दोस्तों स्पीकर चेक करने के लिए हमें जो इसकी जो रेंज है दोस्तों उस पर कंटिन्यूटी पे रखना पड़ता है। तो मैं आपको उसको चेक करके बताता हूँ स्पीकर। दोस्तों सबसे पहले अगर हमारा कहीं भी अगर आवाज़ नहीं आती है दोस्तों, सबसे पहले हमें अपना वही चेक करना होता है स्पीकर। उसके बाद हमें आगे बढ़ना होता है। तो दोस्तों ये दोनों मैंने तार लगाई। देखा दोस्तों, इसमें रीडिंग दिखाएगा TT। देखिए दोस्तों, हमारा जो स्पीकर है दोस्तों वो ख़राब है। हमारे यहाँ दोस्तों हमारे कम से कम हमारा जो नंबर है, जो रीडिंग हमारे इस पर 4 रीडिंग आनी चाहिए। तो दोस्तों कितनी रीडिंग आ रही है, तो इसमें मतलब दोस्तों हमारा जो स्पीकर है बिल्कुल वो हमारा ख़राब हो चुका है। तो दोस्तों हम स्पीकर अब दूसरा स्पीकर लगा के हम देखते हैं। तो दोस्तों देखिए, हम ये स्पीकर ये लेके आए गए हैं। ये हमारा पुराना स्पीकर है और ये हमारा ये नया स्पीकर है। तो दोस्तों स्पीकर हम चेक करते हैं। अब देखिएगा मीटर में। देखिए दोस्तों 3 रीडिंग आ रही है। तो इसका मतलब हमारा जो ये स्पीकर है ये बिल्कुल एकदम ओके है। और दोस्तों इसमें TT की आवाज़ भी आ रही है। इससे पता चलता है हमारा स्पीकर ख़राब है। और दोस्तों हम ये चेक करते हैं। अब देखिए दोस्तों इस वाले को हम चेक करते हैं। देखिए दोस्तों, तो हमारा देखिए दोस्तों इसमें हमारी रीडिंग आ रही इतनी। तो हमारा दोस्तों ये वाला स्पीकर हमारा ख़राब हो चुका है और ये हमारा स्पीकर सही है। तो दोस्तों जो सोल्डिंग है हम इसमें करते हैं। दोस्तों मैं इसकी सोल्डिंग हटाता हूँ इसमें से। देखिए दोस्तों, हमने ये स्पीकर लगा दिया है और इसके हम यहाँ इसके जो जैक है इसमें करते हैं कनेक्ट अपने बोर्ड में। देखिए दोस्तों, हमने इसमें कनेक्ट कर दिया है। दोस्तों हम इसमें अब जो हमारी म्यूज़िक है उसको हम चलाते हैं। तो देखिए दोस्तों, ये दोस्तों इसमें दोस्तों आवाज़ ही आ रही है। वो दोस्तों हमारा जो स्पीकर है वो हमारा बिल्कुल वो स्पीकर हमारा ख़राब था। देखिए दोस्तों इसमें आवाज़ चुकी है। तो हमारा दोस्तों इसमें स्पीकर हमारा ख़राब था। ओके दोस्तों ऐसे वीडियो के लिए आपको बने रहिए मेरे यूट्यूब चैनल पर हरिकिशन इलेक्ट्रॉनिक लैब पर। दोस्तों आपको ऐसे यहाँ पर रोज़ नई ऐसी वीडियो मिलेंगी दोस्तों, अपने आप अपना घर का सामान जो ठीक कर सकते हो। और दोस्तों लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें। थैंक यू दोस्तों।